तो दोस्तों मेरे वीडियो में जो भी मैं साउंड इफेक्ट और एनिमेशन डालता हूँ वो मैं काइनमास्टर एप्लीकेशन से करता हूँ। तो अगर आपके पास ये वीडियो एडिटर नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों डाउनलोड करने के बाद सिंपली इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे बीच में प्लस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे एम्प्टी प्रोजेक्ट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर यहाँ पे मीडिया ब्राउज पे क्लिक कीजिए और उसके बाद जो भी आप अपना फाइल ऐड करना चाहते हैं यहाँ से ऐड कर दीजिए। तो चलिए मैं यहाँ से 2 वीडियो क्लिप ऐड कर देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे इसे राइट कर देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ 2 वीडियो क्लिप के बीच में जो मैं साउंड इफेक्ट और एनिमेशन डालता हूँ वो मैं कैसे डालता हूँ। तो दोस्तों सिंपली 2 वीडियो के बीच में जो बॉक्स है उसके ऊपर क्लिक कीजिए और उसके बाद दोस्तों थोड़ा नीचे जाइए और यहाँ पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए अनकवर है, यहाँ पे क्लिक कीजिए और उसके बाद दोस्तों आप टाइमिंग डालिए 0.5 सेकेंड और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसे राइट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों साउंड इफेक्ट डालने के लिए थोड़ा पीछे जाइए दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे ऑडियो फाइल पे क्लिक कीजिए और दोस्तों इस साउंड इफेक्ट का नाम है स्लाइड ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सिंपली इस पे प्लस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे इसे राइट कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों इसे आपको प्ले करके दिखा देते हैं। तो चलिए थोड़ा पीछे जाते हैं और यहाँ पे इसे प्ले करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी अच्छा इफेक्ट आ चुका है। तो दोस्तों आज का जो दूसरा साउंड इफेक्ट है वो है पॉप साउंड इफेक्ट। तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पे लेयर पे जाइए और यहाँ पे मीडिया पे जाके आप जो भी अपना वीडियो इमेज जो भी ऐड करना चाहते हैं यहाँ से ऐड कर दीजिए। तो सिंपली मैं यहाँ पे एक इमेज ऐड कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एनिमेशन पे जाइए और यहाँ पे पॉप पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको टाइमिंग डालना है 0.5 सेकेंड। इसी तरह से अगर आप वीडियो भी ऐड करते हैं तो यहाँ पे आपको पॉप पे जाके 0.5 सेकेंड टाइमिंग डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसे आपको राइट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक कीजिए और दोस्तों इसका जो साउंड इफेक्ट है इसका नाम है पॉप साउंड इफेक्ट। तो इसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पे प्लस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे राइट पे क्लिक कीजिए। तो चलिए दोस्तों थोड़ा पीछे जाते हैं और आपको प्ले करके दिखाते हैं। तो चलिए यहाँ से प्ले करते हैं। चलिए और एक बार आपको दिखा देते हैं। तो चलिए पीछे जाते हैं। दोस्तों आज का जो तीसरा साउंड इफेक्ट है वो है पंच साउंड इफेक्ट। तो दोस्तों इसके लिए लेयर पे जाइए और जो भी आपका फाइल है यहाँ से ऐड कर दीजिए। जो भी आपका वीडियो या फिर इमेज हो यहाँ से ऐड कर दीजिए। तो चलिए इस इमेज को ऐड कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन एनिमेशन पे जाइए और आप थोड़ा नीचे जाइए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए स्केल डाउन है, यहाँ पे क्लिक कीजिए और आपको यहाँ पे टाइमिंग डालना है 0.5 सेकेंड। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसे राइट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑडियो पे जाइए। तो चलिए साउंड डाल देते हैं। दोस्तों इसका जो साउंड इफेक्ट है इसका नाम है पंच साउंड इफेक्ट। इसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसे प्लस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे इसे राइट कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों थोड़ा पीछे जाते हैं और इसे प्ले करके देखते हैं। तो चलिए यहाँ से प्ले करते हैं। तो चलिए और एक बार आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक यू।